राइट, सो सुपर हिट्स 93.5 रेड एफएम पर हमारे साथ में परिधि बैंड जो पिछले 7 सालों से शहर कोलकाता के लोगों को एंटरटेन कर रही है। सिर्फ शहर कोलकाता नहीं, ऑल ओवर इंडिया इन्होंने परफॉर्म किया है और इंटरनेशनल भी जा चुके हैं। और इनके फेवरेट एक म्यूजिशियन की अगर मैं बात करूं तो वो है अमित किलम साहब, इंडियन ओशियन बैंड से। एंड आप लोगों से जब थोड़ी देर पहले बातचीत हो रही थी, आप बता रहे थे कि उनसे अगर बात करने का मौका मिल जाए तो बहुत अच्छा होगा। तो हमने आप लोगों के लिए एक सरप्राइज प्लान किया है। फोन लगाया जाए? वो हाँ? All right, so we're gonna call Amit Kilam right away. हेलो, अमित किलम सर। अमित किलम जी, मैं प्रवीण बोल रहा था, रेड एफएम 93.5 कोलकाता से। नमस्कार। हाय सर, सबसे पहले आपका रेड एफएम 93.5 पर बहुत बहुत स्वागत है। थैंक यू, थैंक यू। रेड एफएम की तरफ से एक छोटी सी कोशिश है, रेड इंडीज डेब्यू, जहां पर हम नए आर्टिस्ट्स को, यंग आर्टिस्ट्स जो इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट हैं, इंडिपेंडेंट म्यूजिशियंस, उन्हें एक प्लेटफॉर्म देने की कोशिश कर रहे हैं। तो मेरे साथ ना सर आज स्टूडियो में बैठे हुए हैं परिधि बैंड, जो पिछले 7 सालों से म्यूजिक कर रहे हैं और आपके बहुत बड़े फैन हैं, एंड दे वांट टू टॉक टू यू। थैंक यू वेरी मच। हाँ जी, प्लीज पुट द। चलो, तो मैं बात कराता हूँ आपकी टीम के साथ में। हाँ जी, हेलो। हेलो। Amit ji, this is like an huge honor for us to talk to you, the band entire and Indian Ocean. That's like I don't know. That has what taken us. That's what made us do music and band. अरे यार, क्या ऑनर ऑनर। वी आर जस्ट नॉर्मल पीपल यार। यू एंड अस, वी आर ऑल सेम। So it's great, good यार। I've heard your song and I've heard your older song also. Seriously, good stuff यार। Keep it up. Keep it सर up, man. एक मिनट, thank- अमित किलम जी, आपने इनके गाने सुन रखे हैं? हाँ जी, बिल्कुल सुने हैं। ये क्या मतलब है? अरे क्या बात। सो अमित किलम सर, हम गाने की तरफ भी आगे बढ़ेंगे। एक छोटी सी डेडिकेशन है जो ये आते पूरी जाते टीम। हुए मैं सब पे नजर रखता हूँ। हाँ सो सर, हाँ सर। कौन सा गाना गाया सर आपने? मैंने बोला वो आते जाते हुए मैं सब पे नजर रखता हूँ। ओ हाँ अच्छा सर, एक छोटी सी डेडिकेशन है पूरी टीम की तरफ से आपके लिए। जी, बताइए So सर। this is a song. This is our own song, and this is something we want to dedicate to you because it's the final line says that চাইলে পারে মানুষ কত পাহাড় সরানো. So if we want, if we want, we can cross mountains as well. And Indian Ocean has taught us to do that. कमाल है। थैंक यू वेरी मच यार। थैंक यू सो मच। वाओ। So we will just sing song. प्लीज। যেন তোর চোখটা ভিজে যায় একটা গল্প হোক, যেন তোর চিন্তারা ফোরায় একটা গল্প হোক, যেখানে রাজা রানী পুরনো শহরখানি, যেখানে রাজা রানী পুরনো শহরখানি হারিয়েছে ঠিকানা, মনের ভিতর ভাল লাগে না সই। তেরে না তিন তিনটা বুকে বাড়ে চিন্তা, কাদের কুলের ভালোবাসা নোংর জড়ানো। তেরে না তিন তিন বাসা বাঁধে নতুন চিন্তা, চাইলে পারে মানুষ কত পাহাড় সরানো। তেরে না তিন, তেরে না তিন। सर क्या कहेंगे सर इनके म्यूजिक पर, इनके गाने पर? भाई मेरे को तो इनका म्यूजिक काफी अच्छा लगा है। बिकॉज टू बी रेडी ऑनेस्ट, मैंने बहुत पहले नहीं सुना था। अभी कुछ परसों से ही सुना जी। और फिर दूसरा भी सुना। तो इनके टोन्स और ये बड़े अच्छे हैं। आई यू सी व्हाट हैपेंस विद एवरी बैंड, दे स्टार्ट ऑफ एंड देयर इज अ लॉन्ग पीरियड in which every band and every musician struggles and puts in a lot of hard work. This is also the time when they make their sound and make their path and whichever way they want to make their music. तो काफी जगहों में मैंने देखा है कि आइडियाज बहुत अच्छे होते हैं, लेकिन फिर उसकी डिटर्मिनेशन बेचारों की नहीं रहती है कि साथ चल पाएं, या सबके जीवन में अलग अलग प्रॉब्लम्स भी होती हैं। जी। और कुछ लोग में आइडियाज नहीं होते हैं लेकिन बाकी सब कुछ होता है। बट जिसके लिए whatever works for you, what I'd like to say to these boys especially is that they have a nice sound. They have come up with an interesting sound which is quite relevant in today's modern India. अगर वो ऐसे ही मेहनत करते रहें और एक चीज डिसाइड कर लें कि साथ मिलके चलना है,
किसी एक का ही नहीं है, सबका ही है। तो मेरे हिसाब से काफी दूर तक लंबा चल सकते हैं। You see, it has changed a little bit. There are younger people who consume a lot of new music, independent music. So हम लोग अगर मार्केट के बारे में ना सोचे और सिर्फ अपने को खुश रखें, अपना म्यूजिक करें, I am sure there will be a really great reward later in all other fields that bands and musicians roughly want. राइट एंड अमित किलम जी, ये जो रेड एफएम की छोटी सी कोशिश है रेड इंडीज डेब्यू के जरिए इंडिपेंडेंट आर्टिस्ट, इंडिपेंडेंट म्यूजिशियंस को एक नया प्लेटफॉर्म देने का, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? व्हाट डू यू थिंक अबाउट दिस इनिशिएटिव ऑफ रेड एफएम? Great, yeah. Listen, we need as much help as possible. हम लोग ये भूल जाते हैं कि जो आर्ट्स होते हैं, किसी भी किस्म का आर्ट हो, उसमें कोई ना कोई हर वक्त पे टाइम इमेमोरियल से कोई ना कोई आर्ट और आर्टिस्ट को आकर के हेल्प करता था या स्पॉन्सर करता था। पहले राजा महाराजा होते थे, फिर बीच में गवर्नमेंट होते थे। खुद करना बड़ा मुश्किल हो जाता है आर्टिस्ट के लिए, क्योंकि ये उसकी फैकल्टी नहीं है, ये उसका कोर कॉम्पिटेंस भी नहीं होता। उसको सिर्फ या तो गाना बजाना है या पेंटिंग करनी है या नाटक लिखना है। तो कहीं से भी हेल्प आए, इट इज रिक्वायर्ड। एंड जितने अच्छे लोग मिलकर के बैंड्स को, आर्टिस्टों को कहीं से भी बढ़ावा दे, चाहे भले ही वो शो के वेन्यू ओनर्स क्यों ना हो, जो शो करवाना चाहते हैं, जब तक वो थोड़े लालची ना बन जाए तब तक बहुत ही अच्छा है। और आपका चैनल है या कोई भी और हो जो ऐसे टैलेंट को आगे बढ़ाना चाहता है, अब जरूरी नहीं है कि आपके एक शो से बहुत बड़ा चेंज आएगा, मगर बूंद बूंद से सागर बनता है। और थैंक यू वेरी मच। थैंक यू बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच अमित किलम सर हमसे बातचीत करने के लिए। एक आखिरी सवाल सर। हाँ जी। ऐसा हुआ शो वो कर लिया और उसके बाद में पेमेंट नहीं मिला हो, अटका दिया? अरे सर, ऐसा बहुत हुआ है, बल्कि हम आपको क्या बताएं, आपके कलकत्ता में ही हुआ है। उसका पेमेंट तो खैर नहीं मिला। पेमेंट तो क्या करें, हमको होटल वालों ने भी रोक लिया। ये कहा भैया, जो बच्चे थे कॉलेज के, उन्होंने होटल का पेमेंट भी नहीं किया, अब आप जरा यही रहिए, अपने इंस्ट्रूमेंट रखिए। तो हम पूरा मिस करके शाम तक इधर उधर से पैसे वैसे जुगाड़ करके उनको देकर अपना सामान निकलवा करके पहुंचे हैं घर वापस। आई होप सर आगे से आपके फेमस कलकत्ता के कॉलेज हैं, नाम उसका नहीं लूंगा अभी, मगर बहुत ही फेमस कॉलेज है कलकत्ता के। बट बहुत शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। थैंक यू सो मच अमित जी। थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच अमित जी। थैंक यू सो मच। बेस्ट विशेस। थैंक यू सो मच। थैंक यू। हो गया हूँ तेरे साउंड पे 93.5 रेड एफएम बजाते रहो।